अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर कासिम। जानवरों में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार का आगाज़ हो चुका है। सर्दियों में ये अलामात बहुत कॉमन आती हैं। इसमें 3 कॉमन मेडिसिन जो हम आपको बता रहे हैं, ये आपके सामने अमाइनोविटा, ये 1 ml 10 kg के हिसाब से जानवरों को हम देते हैं। और ये अमाइनो एसिड, वाइटामिन और इलेक्ट्रोसाइट का मिक्सर है। ये जानवरों की वीकनेस ख़त्म करने के काम आता है। ये टाइलोपिन है, दूसरा इंजेक्शन जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। टाइलोमाइसिन, ये 1 ml 10 kg के हिसाब से हम इंट्रामस्कुलर जानवरों में लगाते हैं। अब ये जो तीसरा इंजेक्शन है हमारे पास, ये लॉक्सन, ये फ्लूनिक्सल मैक्रोमाइन, इसमें साल्ट है। ये 1 ml 40 kg के हिसाब से जानवरों में हम इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन में लगाते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ शेयर।